हाय फ्रेंड्स, हम आज गो मैकेनिक कनेक्टर के बारे में बात करने वाले हैं, जिसको ओबीडी बोलते हैं हम लोग। ये गो कनेक्ट ऑफर्स है। ये गो मैकेनिक की तरफ से आता है। ये कुछ इस तरह दिखता है इसका बॉक्स। $5,999 MRP इसमें आपको एंटी थेफ्ट अलर्ट्स मिलेगा, हेल्थ रिपोर्ट भी मिलेगा, इसमें डॉक्यूमेंट वगैरह भी मिलेगा, एक्सीडेंट अलर्ट भी मिलेगा, 24 लाइव ट्रैकिंग मिलेगा। लाइव ट्रैकिंग मतलब गाड़ी किधर चल रही है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। एक एयर ट्रिप एनालिसिस हिस्टोरी, एक एयर का इसमें हिस्टोरी भी रहेगा आपका। इसका सिंपली यूज है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सिंपल आपका जो जिधर स्कैनर लगता है उधर इसको लगाने का है और अपने मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं आप कि गाड़ी किधर है, किधर चल रहा है, किधर से किधर गया, कितना किलोमीटर चला, कौन से कितने स्पीड से चल रहा है, ये भी सब बताएगा। देखो इसमें गेट कनेक्टेड टू योर कार इन द 60 सेकंड्स। इसमें बताएगा अपना लास्ट ट्रिप कितना डिस्टेंस चला है, 100 किलोमीटर, कितना ड्राइव टाइम, कितने बजे से कितना घंटा चला है, ऑल ट्रिप्स। इसमें माइलेज वगैरह सब देगा, दिखाएगा इसमें कितने से कितना चला, गाड़ी किधर है मेरी। इससे आप किसी को भी गाड़ी दे सकते हैं, किधर भी भेज सकते हैं। ये रहेगा तो आप लाइव देख सकते हैं मेरी गाड़ी कहाँ। अगर कोई बोलेगा मैं 10 किलोमीटर जा रहा हूँ, अगर 20 चला रहा है तो उसमें आपको उससे आप पकड़ सकते हो उसको कि हाँ तूने गाड़ी इतना चला है, ऐसा नहीं ऐसा होता है। तो पैकिंग कुछ इस तरह से है। निकालेंगे। हमें निस्सान गाड़ी के लिए मंगाए, हम निस्सान गाड़ी में लगाने वाले। हाँ, इसमें ये पैकिंग है इसका ओबीडी का। इसमें अपना ये ओबीडी से मिलता है प्यारा सा, में कार का लोगो लगा रहता है। ये कुछ इस तरह रहेगा। इसको लगाने से पहले गाड़ी चालू करना है। ये हमारी गाड़ी चालू है। इसमें बॉक्स है, स्कैनर है इसका। हमें कुछ इस तरह से दिया रहेगा ट्रांसफर कार इंजन। गाड़ी चालू है हमारी, हमने चालू करके रखा है गाड़ी को। ये हम कनेक्ट करेंगे इसमें। इसका कनेक्टर देता है, तो हमें कनेक्ट करना इजी। इसमें खांचा दिया रहता है, इसका इधर खांचा है। इसमें लाइट जलेगा, लाइट नहीं दिख रहा है। इसमें इस कलर की लाइट जलेगी। एक सिग्नल दिखा रहा है कि गाड़ी में प्रॉब्लम है करके। उसको हम स्कैनिंग करके देख सकते हैं अपने मोबाइल से, क्योंकि इसमें एयरबैग का लाइट आ रहा है। नॉर्मल अगर कुछ दिक्कत रहेगा तो दिखाता है वो, हाँ ये प्रॉब्लम है करके गाड़ी में।